मनसा यादव, भारतीय जनता पार्टी का सक्रिय कार्यकर्ता हूं। लोगों की सुरक्षा के लिए सरकार का इस कदम का हम स्वागत करते हैं, लेकिन जो गरीब आदमी वह इतना ज्यादा जुर्माना नहीं भर पाएगा। गरीब के लिए जुर्माना उसकी आय की कमाई के मुताबिक होना चाहिए। गरीब का गहना बेचना या जमीन गिरवी रखेगा तो ठीक नहीं है। जनता रोज हमारे यहाँ करीब से 50 लोग जो ड्राइवर हैं, मजदूर हैं, दुकानदार हैं, कारीगर हैं, अपनी समस्या बता रहे हैं। इससे जनता ज्यादा दुखी है। हमारी सरकार से गुजारिश है कि यह सरकार गरीबों की है और गरीबों की आह नहीं निकलनी चाहिए।